Okay, so today we are starting with the format of PNL, banking final accounts. We are doing banking final accounts. We have already done the format of balance sheet, which is in form A, and now we are starting with form B, and that is profit and loss account. This is the format. You remember the balance sheet had 12 schedules. If you don't remember, please have a quick revision of the format of the balance sheet, which in all had 12 schedules. See, capital and liabilities, this particular heading had 5 different schedules. Assets had 6 schedules from 6 to 11. Okay, and last 12th schedule was there as contingent liability. With the continuation of this, we make form B. Form A is from 1 to 12, schedule number 1 to 12. And form B, we have 13 to 16. Okay, so two schedules, 13 and 14, belongs to the income schedule. And another two schedules, the last two schedules, we can say 15 and 16, belongs to the expenditure schedules. Okay. So let us start with the format. We always write it as we always begin the format with profit and loss account for the year end 31st March and so on. Okay, now we start with 4 columns: particulars, schedule number, inner column and outer column. Okay, ma'am. Now we have yes, ma'am. Shivani, I read ma'am. Message. Give me some time now. That time you did not answer, beta. I have started with the format. Wait now. You will have to wait. I will answer your question at the last of the session. Okay? Now, because I have started, okay, ma'am. I cannot skip. Earlier I asked you, but you did not answer. Nobody was answering me. This is very bad practice. Huh? Nobody answers me. I will have to wait for the chat box. Otherwise, you can unmute yourself and tell me quickly, no? Anyways, income. So first we start with income. We have two different heads here. We have two different heads, income and expenditures. So income has two schedules. Expenditures again has two schedules. Let us look at his income. Bank. We are talking about banks. Mute. Everybody mute. Neha, Ramesh. So we have two schedules here in income. Now we are talking about bank. Bank biggest income is interest. How bank earns income? Through interest. Because bank accept deposits, no? While accepting, bank give grants loans, no? Bank always grants loans. So while granting loan, they charge the interest, they earn the income in the name of interest. Therefore, it is coming under schedule number 13. Interest earned comes under schedule number 13. Now look at schedule number 13 in detail. What all items are there? Look at this schedule number 13. Interest earned on advances. Advances means loans. Discounts on bills discounted. Yes. Bills discounted. Customer comes to you. I mean, suppose you are a bank. So customer comes to you and they ask for, you purchase bills from them. And after charging a discount, you pay to them. That is known as bills discounting. So whatever you earn through bill discounting, whatever banks earns through bill discounting method is known as income earned. Is scheduled under schedule number 13. Is shown under schedule number 13. Income from investments, whatever investments you have done, if you are earning income from interest or dividend from that particular investment, schedule number 13. Interest on balances with RBI and other banks. If you are keeping balances with other banks and you are kept with balance with RBI, RBI pays you interest for that. And that is also interest earned, schedule number 13. And others, if anything, apart from this, if anything is there, then also schedule number 13. Now let us look at schedule number 14. See, other incomes. Let us look at this schedule number 14. Other incomes means commission,
exchange, brokerage incomes. Like if you are an agent, bank is an agent between two parties. Bank earns commission or brokerage, schedule number 14. Profit on sale of investment, schedule number 14. If there is loss, it will be deducted. Profit, it will be added. Okay. Profit on sale of land and building, furniture, assets, other assets, added. Added in schedule number 14. If it is loss, deducted from schedule number 14. I hope it is clear. So any other income by way of dividend from subsidiaries, joint ventures, maybe in India, outside India, abroad. So any other income, miscellaneous income will be shown in schedule number 14. Now let's talk about expenditures. Schedule number 15. How many schedules are there in expenditure? 15 and 16, 2. What is 15? Of interest expended. That means what people come to you for taking deposits. For you accept deposits from public, no? You accept deposits from public. Therefore, you will have to pay interest, not receiving interest. Huh? Receiving comes in schedule number 13. Paying comes in schedule number 15. So schedule number 15 is interest expenditure and schedule number 16 is operating expenses of banks. Banks like paying electricity bill, printing and stationery, audit fees, all other expenses which we always show on the debit side of profit and loss account. All those expenditures will come here. Okay, so schedule number 15 is interest expenses and schedule number 16 is operating expenses. Okay, all other expenses are operating like depreciation and we have audit fees, printing and stationery. We have postage and telegram expenses. So that all will come in schedule number 16, operating expenses. See, it is given here. Schedule number 15. See, look at this schedule number 16. Interest on deposits. That's what I told you. Or if you have taken any borrowings from any other bank, maybe from RBI or maybe from RBI. So you will have to pay them interest, no? If you have taken bank from, you are a Bank of Baroda. And you have taken bank from, you have taken loan from HDFC Bank, maybe from Union Bank, Indian Bank, any other bank. That is known as interbank borrowings. Interbank borrowings. One bank taking loan from another bank. So the one who has taken the loan will have to pay the interest. So it is to be shown under schedule number 15. Okay. And you have schedule number 16. See how many expenses are there? So many insurance related expenses, repairs and maintenance, postage, telegram, telephone expenses, law charges, legal charges, miscellaneous expenditures, auditors' fees, directors' fees, depreciation on bank property. Eh? What are expenses? Dekho, printing and stationery. Rent rates, lighting expenses, electricity expenses, or anything which is paid to employees, like bonus paid to employees. Hai na, bank bhi pay karti hai na, apne employees ko bonus Diwali pe. So ye unke liye expense hai. Salary paid to employees. It is an operating. Operating means everything which is related to day-to-day expenses of bank. Yes. Very good. Any incentives, very good. जो भी मतलब जो भी कुछ आप अपने एम्प्लॉइज को पे करके ओके सो ये तो बहुत कॉमन है. देखो सिर्फ फॉर्मेट अलग है, बाकी सारी चीजें तो वही है ना जो हम हमेशा से 11th स्टैंडर्ड में फाइनल अकाउंट्स में सीखते आए हैं. ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं. शेड्यूल नंबर 13 एंड 14 का टोटल करेंगे और लिखेंगे आउटर कॉलम में, उसे कहते हैं टोटल इनकम. शेड्यूल नंबर 15 एंड 16 का टोटल करेंगे, उसे लिखेंगे आउटर कॉलम नेक्स्ट न्यू लाइन पे और उसे बोलेंगे टोटल एक्सपेंसेस. दिख रहा है आपको, दो टोटल दिख रहे हैं. अब उसके बाद आपको मिलेगा इनकम में से एक्सपेंसेस को माइनस करके मिलेगा प्रॉफिट एंड लॉस फॉर द ईयर. क्या मिलेगा? प्रॉफिट एंड लॉस ऑफ फॉर द ईयर, मतलब करंट ईयर. अब आपको क्या करना है, फॉर द करंट ईयर के प्रॉफिट में लास्ट ईयर का प्रॉफिट होगा तो ऐड करना है, लास्ट ईयर का लॉस होगा तो लेस कर देना है. प्रॉफिट होगा तो ऐड करना है, लॉस होगा तो लेस कर देना है. ठीक है,
उसके बाद आपको अप्रोप्रिएशंस लेस करने हैं। अप्रोप्रिएशंस क्या होते हैं मैम? अप्रोप्रिएशंस मतलब नॉन कैश एक्सपेंडिचर्स, जो हमने कैश फ्लो स्टेटमेंट में सीखा था, याद है? नॉन कैश एक्सपेंडिचर्स, जैसे नॉन कैश में आते हैं ट्रांसफर टू जीआर, ट्रांसफर टू अदर रिजर्व्स, प्रपोज डिविडेंड, प्रोविजन फॉर टैक्सेस, याद आया? वो सब हम अप्रोप्रिएशंस में से माइनस कर देते हैं, किसी भी तरीके का प्रोविजन, ट्रांसफर, वो सब। और अभी आपको याद होना चाहिए, मैंने आपको रूल्स में सिखाया था स्टैचुटरी रिजर्व्स को क्रिएट करना बहुत जरूरी होता है, यहाँ पे सिखाया था, रुको मैं बताती हूँ आपको। ये देखो, ये स्टैचुटरी रिजर्व्स, एवरी बैंक हैज टू क्रिएट अ स्टैचुटरी रिजर्व एंड दैट इज 25% ऑफ करंट ईयर्स नेट प्रॉफिट। सी, करंट ईयर्स नेट प्रॉफिट, प्रॉफिट ऑफ करंट ईयर्स में से 25% आपको ट्रांसफर करना पड़ता है रिजर्व फंड में, और उसका नाम होता है स्टैचुटरी रिजर्व। एवरी बैंक विदिन 21 डेज आपको ये करना ही पड़ता है, और अगर नहीं किया तो 21 डेज के अंदर आपको रिपोर्ट करना पड़ता है आरबीआई को, ठीक है? 25%, पहले 20 था, दो साल पहले, अब 25 हो गया है, तो अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो 25% ही होगा, और अगर क्वेश्चन में लिखा है 20 तो 20 ही होगा। देखो, लिखा है तो वो ही फॉलो करेंगे ना, पर नहीं लिखा है तो 25। तो यहाँ पे देखिए, अप्रोप्रिएशंस में सबसे पहली पॉइंट क्या माइनस की है? ट्रांसफर टू स्टैचुटरी रिजर्व, सबसे पहला। मतलब ये ना बोले तो भी करना है, ना बोले तो भी करना है, और नहीं बोलेगा, सम्स में नहीं बोलता है, वो खुद ही करने का, ट्रांसफर टू स्टैचुटरी रिजर्व्स। ओके, सो आई एम गिविंग यू 2-3 मिनट्स टू रिवाइज एंड देन वी विल बिगिन विद सम्स, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस। यस मैम। एंड विद द रिवीजन पार्ट। यस मैम। ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद अ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम related to only a format of P&L, okay? Earlier we have done a format of balance sheet and sums related to balance sheet. And now we have done format of P&L. Let's start doing two or four sums for only profit and loss account, related to only profit and loss account. Let's begin with making a format first. So I will go on, I will tell you how to make it. Start, write down profit and loss account for the year ended and leave it. When we will start reading the question, we will come to know it is 31st March, what 31st March 2006, 7, 8, 9, whatever will be there, we will then write it. Right now, as of now, you write only a heading, profit and loss account for the year ended 31st March, and leave the year, space for the year, you can leave it. Make four columns, particular, schedule number, previous year, sorry, inner column and outer column. Okay, now write under particulars, you write number one, income, the way it has been written here in the format, look at the screen. Number one, income. Now underline the word income because it is an heading, main heading. Okay. Now write interest earned. Come on, be fast. Interest earned. You can write shortcuts now. During your exams, you have to write everything in full form. Write down interest earned. Schedule number mein likho 13. Next, other incomes. Schedule number 14. Naam dete jao 14. Number dete jao. And then to the next line, under particulars column, on the right hand side, look at the screen, the way they have written, right? Same way, total. How they have written it on the right hand side under the column of particulars, total. Next, new line, huh? Always remember the total has to be written on the new line, not on the same line of schedule number 14. Now leave one line, write down number two, expenditure. Schedule number two, expenditure. Sorry, not schedule number two, it's just number two, expenditure. Underline the word expenditure, write interest expended means
खर्चा, आपका खर्चा जो इंटरेस्ट के फॉर्म में आपने खर्चे किए, जब डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करते तो इंटरेस्ट पे करते हैं ना, ये वो वाले खर्चे हैं। राइट डाउन शेड्यूल नंबर में लिखो 15। नेक्स्ट ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, राइट शॉर्टकट्स नो, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस शेड्यूल नंबर 16। नेक्स्ट राइट डाउन प्रोविजंस एंड कॉन्टिजेंसी। सी इट डज नॉट हैव एनी शेड्यूल नंबर, शेड्यूल नंबर इज नॉट गिवन टू इट, बट एनी टाइप ऑफ प्रोविजन लाइक प्रोविजन ऑफ टैक्सेस विल बी शोन हियर। ओके, प्रोविजन ऑफ टैक्सेस, आरडीडी, बैड डे, नहीं बैड डेट्स नहीं, आरडीडी वो यहाँ पे दिखाते हैं, आरडीडी प्रोविजन फॉर टैक्सेस सब यहाँ दिखाना है। ओके, लिखो प्रोविजन फॉर टैक्सेस, लिख के छोड़ दो और फिर एक लाइन छोड़कर लिखेंगे टोटल, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं टोटल राइट हैंड साइड में। ठीक है, अब उसके नीचे आपको लिखना है प्रॉफिट फॉर द ईयर। बस आप ऐसे मत लिखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, नहीं हम लोग ये हेडिंग नहीं देंगे थर्ड और फोर्थ वाली, हम लोग सीधा जैसे नॉर्मल कैसे करते हैं इनकम में से एक्सपेंडिचर लेस किया तो मिलेगा प्रॉफिट फॉर द ईयर, बस वैसा नेट प्रॉफिट फॉर द ईयर वो लिख के आप पूरा छोड़ दो, कुछ भी मत लिखो, क्योंकि पता थोड़ी है, देखो अप्रोप्रिएशंस तो होंगे डेफिनेटली, लेकिन ये थोड़ी पता है कि लास्ट ईयर का प्रॉफिट है कि नहीं है, तो स्पेस तो चाहिए रहेगी ना उसके लिए, तो तब हम लिखेंगे जब होगा और उसके बाद लिखेंगे लेस अप्रोप्रिएशन। अप्रोप्रिएशन हमेशा लेस करते हैं, याद रखो बस इतना हमेशा याद रखो, जब मैं बोलूँ ना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का शेड्यूल बनाकर दीजिए तो यहां तक बनाकर रखो, कहां तक, नेट प्रॉफिट फॉर द ईयर। ओके, यहां तक बनाकर छोड़ देने का, बाकी मैं बताती हूँ कैसे करना। चलो अब आपने ना चार शेड्यूल्स बनाने हैं, शेड्यूल नंबर 13, शेड्यूल नंबर 14, शेड्यूल नंबर 15 एंड 16। एक पेज पे दो शेड्यूल से ज्यादा नहीं होने चाहिए, प्लीज कचरा मत करना, क्लमजी मत बनाओ, थोड़ा नीट एंड क्लीन रखो, स्पेस ज्यादा होगा चलेगा, कम नहीं पड़ना चाहिए, कंजूसी मत करो। शेड्यूल नंबर 13 और 14 को एक पेज पे बना लो आधा आधा, और शेड्यूल नंबर 15 एंड 16 को एक पेज पे बना लो हाफ हाफ पेज डिवाइड करके, बनाइए, आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स। ओके, लेट अस स्टार्ट विद द प्रैक्टिकल क्वेश्चन नाउ, लेट मी गिव यू अ क्वेश्चन। Seeing this question, sum number 1.10. Prepare profit and loss account of Global Bank Limited for the year ended 31st March 2006. You can write. सबसे पहली वाली जो top most part है ना page का, उधर लिखिए Global Bank Limited. Global Bank Limited. आपने नीचे already लिखा होगा profit and loss account for the year ended 31st March. उधर लिख दो आगे कॉमा 2006, और राइट हैंड साइड में लिख दो वहीं पे ही कॉर्नर में फिगर्स इन लैक्स, क्योंकि अब जो फिगर्स हैं वो किस में दी हुई हैं, लैक्स में दी हुई है ना। यस मैम। तो आपको फिगर्स इन लैक्स लिखना, ठीक है। चलो अभी हम, और मैम शेड्यूल के पास भी लिखना है ना फिगर्स इन लैक्स। हाँ बराबर, करेक्ट करेक्ट, शेड्यूल्स के ऊपर देखो कॉमनली एक बार शेड्यूल्स जहां से बनाना शुरू किया है ना बस वहां ऊपर एक बार लिख दो फिगर्स इन लैक्स। ओके, सो लेट्स स्टार्ट, द फर्स्ट पॉइंट इज इंटरेस्ट ऑन लोन्स, इंटरेस्ट ऑन लोन्स कहाँ जाएगा बताएंगे, बैंक ने अगर लोन लिया है उस पे इंटरेस्ट भर रहे हैं कि रिसीव कर रहे हैं? रिसीव करेंगे। हाँ, बैंक लोन देती है ना आपको, बैंक का काम क्या होता है, लोन्स देना। देखो लिखा हुआ है लोन्स टेकन तो अलग बात है, लेकिन यूजुअली तो बैंक्स
लोन्स देती है ना, ठीक है, तो ये इंटरेस्ट ऑन लोन क्या है, शेड्यूल नंबर 13, वेरी गुड, आप शेड्यूल के साथ मुझे बताइए, ठीक है ना, तो शेड्यूल नंबर 13 इंटरेस्ट अर्नड, जाइए शेड्यूल नंबर 13 में, शेड्यूल नंबर 13 में जाइए, उस पे लिखिए इंटरेस्ट ऑन लोन्स, कोई एडजस्टमेंट नहीं है, सीधा आउटर कॉलम 34.90, ओके, नेक्स्ट इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट्स, इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट्स, डिपॉजिट्स पे बैंक को इंटरेस्ट पे करना होता है, पे, तो शेड्यूल नंबर बोलो, वेरी गुड, वेरी गुड, शेड्यूल नंबर 15 इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, आप देखो चैप्टर आपको इतना इजी लगेगा ना, आप खुद बोलोगे कि ये चैप्टर बहुत इजी है, सिर्फ लेंथी है, मैं बार बार बोल रही हूँ चैप्टर बहुत इजी है, लेकिन अगर आपने स्पीड बढ़ाई ना तो आपका एफआरए में फुल ऑन फुल भी आ सकता है, अगर सिर्फ स्पीड बढ़ाई तो, क्योंकि बच्चों ना सारे बच्चे पेपर के निकलने के बाद यही बोलते हैं, मैम पेपर लेंथी था लेकिन बहुत इजी था, आई विश मेरा पेपर खत्म हो जाता तो मेरा आउट ऑफ मार्क्स आता, 90 से अबव आता, लाइक दैट, ऐसा बोलते हैं, तो आप, मैं पहले से ही फर्स्ट डे से आपको बोल रही हूँ एफआरए का पेपर लेंथी होता है, देखो आप खुद जान रहे हो ना, देखो क्वेश्चन तो वो ही है, लेकिन आपको पीएनएल तो बनाना ही है, लेकिन उसके साथ साथ शेड्यूल्स भी बनाने हैं, तो अब वो तो नेचुरली सॉल्यूशन तो नेचुरली लेंथी है, मैं तो कुछ नहीं कर सकती उसमें, क्योंकि शेड्यूल्स तो देखो कॉर्पोरेट अकाउंट्स में, कॉर्पोरेट फाइनल अकाउंट्स जो हमने किया था उसमें शेड्यूल्स नहीं बनाना जरूरी था, उसमें अगर एडजस्टमेंट नहीं भी है, एक ही आइटम है, आप सीधा उठाकर डाल दो, वर्किंग नोट बनाने की जरूरत नहीं थी, पर इसमें ऐसा नहीं है ना, इसमें शेड्यूल बनाना पड़ेगा आपको, वी हैव टू मेक शेड्यूल्स इवन इफ द आइटम इज नॉट गिवन रिलेटेड टू शेड्यूल, ओके शिवानी, शेड्यूल नंबर 14 क्या होता है, इंटरेस्ट अर्नड होता है, शिवानी नेक्स्ट सम का था मैम, गलती से सेंड हो गया, टाइप करके रखी थी, ठीक है चलो कोई नहीं, ध्यान दो शेड्यूल नंबर 15 होता है इंटरेस्ट अर्न, शेड्यूल नंबर 13 होता है इंटरेस्ट अर्नड, और शेड्यूल नंबर 15 होता है इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, ठीक है चलो कोई बात नहीं, इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपॉजिट आपने कहाँ डाला, जल्दी बोलो, शेड्यूल नंबर 15 में आ जाओ, लिखो इंटरेस्ट ऑन, हाँ इंटरेस्ट ऑन फिक्स डिपॉजिट, अमाउंट बोलो जल्दी फास्ट, अमाउंट बताइए, अनम्यूट करिए, यस 36.50 बोलते हैं ऐसे, 36.50, चलो नेक्स्ट रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटिंग, देखो कितना बढ़िया वाला पॉइंट आ गया, रिबेट के ऊपर हमने कितना डिस्कशन किया था, अब मेरी बात सुनो, जब ये ट्रायल बैलेंस के अंदर होता है ना आइटम, रिबेट वाला आइटम जब ट्रायल बैलेंस के अंदर होता है, ये ट्रायल बैलेंस है, इसके अंदर है तो एक ही इफेक्ट आएगा, ऑफकोर्स कॉमन सेंस है, अगर ये एडजस्टमेंट में होता तो इसके दो इफेक्ट्स आते, मैम कौन से दो इफेक्ट, आपने तो बताया था मैम लेकिन हम भूल गए, वो तो आप भूल ही जाओगे ना, चलो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटिंग के मैं दो इफेक्ट्स फिर से बता रही हूँ, एक शेड्यूल नंबर 5 में अदर करंट लाइबिलिटीज याद आया, क्योंकि रिबेट मेरे लिए एडवांस इनकम होती है, याद आया, कम ऑन से फास्ट यस और नो, वो बता दो, बाप रे 2000 और 3000 का एग्जांपल नहीं है, 3000 आपने डिस्काउंट अर्न किया है, जो 2000 आपका नेक्स्ट ईयर को बिलोंग करता है, याद आया, यस मैम, तो वो जो 2000 नेक्स्ट ईयर को बिलोंग करता है वो मैं अभी दिखा चुकी हूँ, तो उसको लेस करना पड़ेगा, तो शेड्यूल नंबर 13 में से लेस करना पड़ता है इसको, शेड्यूल नंबर 13 में आप डिस्काउंट अर्नड दिखाते हो, इंटरेस्ट अर्नड, डिस्काउंट अर्नड, उस डिस्काउंट में से लेस करना है, क्यों, क्योंकि ये नेक्स्ट ईयर को बिलोंग करता है, पहला इफेक्ट शेड्यूल नंबर 13 में से लेस करने का पहला इफेक्ट, क्यों, क्योंकि शेड्यूल नंबर 13 बोलता है डिस्काउंट अर्न किया मैंने, कितना अर्न किया 3000, पर 3000 में से 2000 तो नेक्स्ट ईयर का है ना, मैं अभी कैसे दिखा रही हूँ उसको, तो लेस कर दो, लेस कर दिया, पहला इफेक्ट, और दूसरा इफेक्ट, ये मेरा नेक्स्ट ईयर का इनकम है जो मैं अभी रिसीव कर चुकी हूँ, ये मेरा एडवांस इनकम है जिसे कहते हैं अदर करंट लायबिलिटीज,
तो सेकंड पे जाएगा शेड्यूल नंबर 5। हाँ अदर लाइबिलिटीज, सॉरी, हाँ मतलब अदर लाइबिलिटीज मतलब अदर करंट लाइबिलिटीज ही होता है वो एक्चुअली। तो शेड्यूल नंबर 5 में जाएगा सेकंड इफेक्ट। अब आप बोलोगे मैम ये तो ट्रायल बैलेंस के अंदर है, इसमें तो एक ही इफेक्ट आएगा, तो एक इफेक्ट आएगा तो कहाँ दिखाऊं, शेड्यूल नंबर 13 में से माइनस करूं कि शेड्यूल नंबर 5 में दिखाऊं, कहाँ दिखाएंगे इसको, क्या करूं, दोनों में से क्या सही है। जब ऐसा पॉइंट आ जाए जब रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटिंग ट्रायल बैलेंस के अंदर होता है ना, तब एक ही इफेक्ट दिखाना है, कहाँ दिखाना है, शेड्यूल नंबर 13 में से लेस कर देना है, बात खत्म। क्यों? क्योंकि हम बना रहे पीएनएल, हम पीएनएल बना रहे, पीएनएल हम बैलेंस शीट बना ही नहीं रहे। और एनीवेज अगर बोलेगा भी बैलेंस शीट बनाने के लिए, समझो फाइनल अकाउंट्स बोलेगा और रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटिंग ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ, तो भी मुझे सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल नंबर 13 में से लेस करना है, दैट्स इट, दैट्स इट। समझ में आया? मतलब शेड्यूल नंबर 5 की यहाँ पे बात ही नहीं चल रही है ना, ये ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ है, मतलब एक ही आइटम मुझे, एक ही उसका इफेक्ट दिखाना है इस आइटम का, तो कौन सा इफेक्ट दिखाएंगे बोलो, 13 में से लेस करेंगे। तो जाओ 13 शेड्यूल नंबर में, शेड्यूल नंबर 13 में जाइए। अब शेड्यूल नंबर 13 में से लेस किस में से करना है, डिस्काउंट अर्नड, तो पहले ढूंढिए डिस्काउंट अर्नड कहीं है, या फिर डिस्काउंट्स ऑन बिल डिस्काउंटेड, या फिर बिल्स डिस्काउंटेड, ऐसा कुछ लिखा हुआ है, डिस्काउंट्स अर्नड ऑन, यस लिखा हुआ ना, देखो एस्टैब्लिशमेंट के नीचे, हाँ तो इसका अमाउंट क्या है देखिए, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6th आइटम है, ये 6th आइटम, सिक्स्थ आइटम का अमाउंट क्या है, 19.40 था जो आप बैंक ने डिस्काउंट अर्न किया, लेकिन इसमें से 4.80 नेक्स्ट ईयर का था, रिबेट था, रिबेट नेक्स्ट ईयर का डिस्काउंट था ये, तो आपने 19.40 में 4.80 दिखा दिया, इंक्लूड कर दिया है, तो अब क्या करेंगे, निकालेंगे, हाँ लेस करेंगे, किस में से लेस करेंगे, रिबेट को, डिस्काउंट्स ऑन डिस्काउंट अर्नड भी बोल सकते हैं इसको शॉर्ट में, या डिस्काउंट्स ऑन बिल डिस्काउंटेड भी कह सकते हैं इसको। तो ये डिस्काउंट ऑन बिल डिस्काउंटेड कहाँ जाता है, शेड्यूल नंबर बोलो, 13, 14, 15, 16 में, ये डिस्काउंट कहाँ दिखाते हैं हम लोग, 13, वेरी गुड, जाइए शेड्यूल नंबर 13 में, लिखिए डिस्काउंट ऑन बिल डिस्काउंटेड, अगर टाइम नहीं है ना पेपर में शॉर्ट में लिखने का, डिस्काउंट अर्नड, मैं शॉर्ट कट नहीं बोल रही हूँ, मैं शॉर्ट फॉर्म नहीं बोल रही हूँ, वर्ड्स को मतलब शॉर्ट वे में लिखने का, डिस्काउंट ऑन बिल डिस्काउंटेड, डिस्काउंट अर्नड एक ही बात है। चलो डिस्काउंट अर्नड को इनर कॉलम में लिखेंगे 19.40, गाइज प्लीज लिसन केयरफुली, इनर कॉलम, इनर कॉलम में लिखिए 19.40। अब उसके नीचे लिखिए लेस रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड, रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड 4.80 ब्रैकेट में इनर कॉलम, इनर कॉलम, अब समझ में आया इनर कॉलम क्यों बना रहे हैं, तो रिबेट ऑन बिल डिस्काउंटेड 4.80 इनर कॉलम ब्रैकेट, यस वेरी गुड शिवानी। तो अब आपको माइनस करके क्या आंसर आ रहा है, माइनस करके 19.40 माइनस 4.80, सो व्हाट इज द फाइनल आंसर, माइनस करके 14.6 नहीं लिखने का, 14.60 लिखने का, सेकंड फिगर कुछ नहीं है ना सेकंड, तो उसको जीरो लिख दो, ये एक तरीका, एक प्रेजेंटेशन होता है ये अच्छे से लिखने का, उसको 14, देखो मार्क्स नहीं कटेगी आपकी इस पे, पर एक होता है ना प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए सम का, तो 14.60 लिखने का, ठीक है। नेक्स्ट कमीशन एंड ब्रोकरेज, ये कहाँ जाता है, ये तो हमने अभी अभी पढ़ा था थोड़ी देर पहले, ये कहीं तो जाता है, कहाँ जाता है, अदर इनकम, वेरी गुड अदर इनकम, शेड्यूल नंबर बोलिए 14, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, शेड्यूल नंबर 14 में जाइए, लिखिए कमीशन एंड ब्रोकरेज, कोई एडजस्टमेंट इसके ऊपर दिख ही नहीं रही है, इसीलिए सीधा आउटर कॉलम में 9.10। नेक्स्ट आइटम एस्टैब्लिशमेंट चार्जेस, चार्जेस, ये चार्जेस वर्ड से कुछ तो समझ में आ रहा है, ये एक्सपेंस है,
एक्सपेंस हाँ तो ये कौन सा एक्सपेंस है देखो ये इंटरेस्ट में तो देखो दो ही एक्सपेंसेस हैं एक इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर्स और एक ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर तो इंटरेस्ट तो है ही नहीं है इंटरेस्ट से तो रिलेटेड ही नहीं है तो ये किससे रिलेटेड है शेड्यूल नंबर 16 ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस यस मैंने बोला ना देखो कितना इजी है जो इंटरेस्ट से रिलेटेड नहीं है वो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में चला जाएगा सिंपल तो जाओ ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में लिखिए एस्टैब्लिशमेंट चार्जेस कोई एडजस्टमेंट नहीं है आउटर कॉलम 15.50 इफ आई एम नॉट रॉन्ग 15.50 आउटर कॉलम नेक्स्ट डिस्काउंट्स ऑन बिल डिस्काउंटेड अभी अभी हो गया जिसमें से हमने रिबेट को लेस कर दिया नेक्स्ट इंटरेस्ट ऑन सीसी ये क्या होता है ये सीसी क्या होता है लोन दिए थे ना एडवांसेस हाँ वेरी गुड ये ना हम लोग लोगों को लोन देते हैं कैश के फॉर्म में शॉर्ट टर्म लोन होते हैं ये तो जब हम शॉर्ट टर्म लोन दे रहे हैं उसपे इंटरेस्ट लेते हैं कि देते हैं करंट अकाउंट्स ये क्या है करंट अकाउंट क्या होता है करंट डिपॉजिट्स होते हैं ये डिपॉजिट्स यस और डिपॉजिट्स पे मुझे लोगों को इंटरेस्ट देना पड़ता है ये है आपका शेड्यूल नंबर 15 इंटरेस्ट 15 वेरी गुड जाइए 15 शेड्यूल नंबर 15 में लिखेंगे इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट्स 1.20 आउटर कॉलम 1.20 आउटर कॉलम इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट्स शेड्यूल नंबर 15 इंटरेस्ट एक्स